गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। लास्ट क्लास में हमने देखा था कि हम बोहर मॉडल के अंदर नंबर ऑफ वेवलेंथ निकालना, शॉर्टेस्ट, लॉन्गेस्ट, हाइड्रोजन एमिशन स्पेक्ट्रम, उसकी हमने बात की थी ना। फिर नेक्स्ट बात करते हैं डुअल नेचर ऑफ मैटर ना। ठीक है, यहां से क्या पता चला कि कोई भी माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल जब मूविंग होता है ना, यानी कि चल रहा होता है किसी भी वेलोसिटी से, तो कहते हैं कि उसके पास मटेरियल प्रॉपर्टीज भी होती है, यानी कि पार्टिकल कैरेक्टर भी होता है, साथ में एक वेव नेचर भी होता है, यानी उस पार्टिकल के पास एक वेव नेचर भी है और उसका पार्टिकल नेचर भी है। तो उसी को क्या बोला हमने, डुअल नेचर ऑफ मैटर ना, कि मैटर के दो नेचर है, एक पार्टिकल नेचर और एक वेव नेचर। तो डी ब्रॉगली ने क्या बताया कि अगर कोई पार्टिकल जिसका मास m है और जिसकी वेलोसिटी क्या है अभी v, अगर वो मूव कर रहा है तो उसके साथ एसोसिएटेड क्या होगी, एक वेव होगी। तो उसकी कुछ ना कुछ क्या होने वाली है अभी, वेवलेंथ ना। तो उस वेवलेंथ का इसने एक फॉर्म दिया क्या अभी, h डिवाइडेड बाय m इंटू v। ठीक है, यहां पे h क्या चीज है अभी, h is Planck's constant, सेम ना भी कितना 6.626 into 10 to the power minus 34 जूल सेकेंड। ठीक है, और यहां पे जो लैम्डा ये क्या अपना भी डी ब्रॉगली वेवलेंथ, यानी कि वेवलेंथ एसोसिएटेड विद मूविंग पार्टिकल जिसका मास क्या है m और जिसकी वेलोसिटी क्या है अभी v है। ठीक है, तो अब इसको अगर बहुत सारी डिफरेंट फॉर्म्स में भी हम लिख सकते हैं। ठीक है, अब अगर कभी पूछ ले कि आया कैसे ना, तो आइंस्टीन ने दिया था ये पूरी कहानी, इससे पहले आइंस्टीन ने प्रपोज करा था। तो क्या E इज इक्वल टू m इंटू में c स्क्वायर। ठीक है, और एक अपन ने पढ़ा था E इज इक्वल टू h इंटू c डिवाइडेड बाय लैम्डा। अगर दोनों को इक्वेट कर दिया जाए hc बाय लैम्डा, तो यहां से लैम्डा आता है h डिवाइडेड बाय m इंटू c। तो ये किसके लिए था भाई, लाइट के लिए, यानी कि वेव पार्टिकल के ना। वेलोसिटी v कर दिया तो h डिवाइडेड बाय mv। अपने को खास जरूरत नहीं है इसके, अपने को याद कर रखना है लैम्डा इज इक्वल टू h डिवाइडेड बाय mv। अब इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं भाई, काइनेटिक एनर्जी अगर गिवन हो तो कैसे करें। तो देखना, अगर काइनेटिक एनर्जी की बात करें तो काइनेटिक एनर्जी होती है 1/2 m इंटू v स्क्वायर। दोनों साइड m से मल्टीप्लाई कर देते हैं, दो इधर ले लेते हैं, तो 2 इंटू m इंटू काइनेटिक एनर्जी इज m स्क्वायर इंटू v स्क्वायर। अच्छा, मास इंटू वेलोसिटी मोमेंटम, तो क्या मोमेंटम का स्क्वायर हो गया, यानी कि 2 इंटू m इंटू काइनेटिक एनर्जी इज mv स्क्वायर। ठीक है, या यहां से mv इज इक्वल टू क्या, मोमेंटम ही हुआ, वो किसके बराबर आ गया, रूट ओवर 2 इंटू m इंटू काइनेटिक एनर्जी। ठीक है, तो यहां से इस फार्मूले में हम सब्स्टिट्यूट कर देते हैं, तो यहां से अपना लैम्डा आ जाएगा, लैम्डा इज इक्वल टू h डिवाइडेड बाय रूट ओवर 2 इंटू m इंटू काइनेटिक एनर्जी। तो अगर मेरे को कभी मास और काइनेटिक एनर्जी गिवन हो तो मैं क्या अप्लाई कर दूंगा, h डिवाइडेड बाय रूट ओवर 2 इंटू m इंटू काइनेटिक एनर्जी। मास और वेलोसिटी गिवन हुआ तो h डिवाइडेड बाय mv। ठीक है, अब बात करते हैं, अगर कभी ऐसा हो कि कोई चार्ज पार्टिकल हो, उसको किसी पोटेंशियल डिफरेंस में छोड़ दें, तो फिर उसके साथ एसोसिएटेड वेवलेंथ क्या होने वाला। अब अगर अपने पास कोई चार्ज पार्टिकल है, ठीक है, और उसका चार्ज क्या मान लेते हैं अभी, q। ठीक है, ये लिया हमने में दो इलेक्ट्रॉन्स लगा दिए, कोई q चार्ज है ना। ठीक है, उसको क्या किया हमने, एक v पोटेंशियल डिफरेंस में इसको छोड़ दिया। यहां पे v वेलोसिटी नहीं, v क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाइड, तो क्या मूव करने लगेगा, इसकी कुछ ना कुछ क्या होगी भी काइनेटिक एनर्जी। और अपने को पता है काइनेटिक एनर्जी क्या होती है अभी, चार्ज मल्टीप्लाइड बाय पोटेंशियल डिफरेंस, तो क्या आ गया, q मल्टीप्लाइड बाय v। तो अब इसके साथ जो वेवलेंथ एसोसिएटेड होगी वो क्या होगी, h डिवाइडेड बाय रूट ओवर 2 इंटू m इंटू काइनेटिक एनर्जी, तो क्या आ जाएगा, q इंटू में v। ठीक है, यहां पे v क्या चीज है, पोटेंशियल डिफरेंस, और q क्या चीज है यहां पे भी, चार्ज, और m क्या चीज है यहां पे, मास। ठीक है, कहता अगर इसमें इलेक्ट्रॉन के लिए बात कर ले, इन केस ऑफ इलेक्ट्रॉन, अब देखना इलेक्ट्रॉन के केस में अपने को क्या, इलेक्ट्रॉन का मास पता है 9.1 इंटू 10 टू द पावर माइनस ऑफ 31 केजी। क्या अपने को चार्ज पता है 1.6 इंटू 10 टू द पावर माइनस 19 कूलम्स। ठीक है, मॉड लगा दे चार्ज के लिए, अपने को तो क्या चाहिए, इसका मैग्नीट्यूड चाहिए ना। ठीक है, तो अगर मैं इसमें सब्स्टिट्यूट करूं, h क्या हो गया कांस्टेंट, m पता है, q पता है, 2 पता है, तो सिर्फ v बचेगा। तो कहता है कि यहां से एक फार्मूला बनता है, इसको याद भी कर सकते हैं डायरेक्ट रिजल्ट ना, 150 डिवाइडेड बाय v। ये याद रखना सिर्फ इलेक्ट्रॉन के लिए, और ये आएगा किसमें भी, एंगस्ट्रॉम। ठीक है, और अगर रूट से बाहर निकालोगे 150 को, तो 12.33 डिवाइडेड बाय रूट ऑफ v। ठीक है, तो ये याद रखना है 150 बाय v का पूरा रूट, और यहां से वेवलेंथ आएगी किसमें, एंगस्ट्रॉम्स में। ठीक है, तो
तो इस बात को अपने को ध्यान रखना है, ठीक है। फिर आगे बात करते हैं कि मान लो इसकी बात करें, जैसे ये अपने पास क्या है, किसी ऑर्बिट में, ठीक है। तो ये होता क्या है, इसके अंदर कभी इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है तो क्या होगा भाई, कुछ ऐसी वेव एसोसिएटेड होगी इसके साथ, ठीक है। तो मान लो इसमें नंबर ऑफ वेव्स कितनी है अभी, n है, ठीक है, या फिर n1 मान लेते हैं, नंबर ऑफ वेव्स कितनी है, n1, ठीक है। तो अब यहां से अगर मैं निकालूं ये सरकमफेरेंस क्या होगा भाई, जितनी नंबर ऑफ वेव्स हैं इसके अंदर मल्टीप्लाइड बाय इसका वेवलेंथ। तो यहां से एक बात पता चलेगी, जो 2 पाई r है वो क्या अभी n मल्टीप्लाइड बाय लैम्डा, या फिर क्या बोलते हैं नंबर ऑफ वेव्स n1 इनटू लैम्डा। और एक मेरे को पता है कि एंगुलर मोमेंटम क्वांटाइज होता है mvr इज इक्वल टू nh डिवाइडेड बाय में 2 पाई। मैं इसको रीअरेंज कर लेता हूं, तो आया 2 पाई r इज इक्वल टू n इनटू h डिवाइडेड बाय mv, और ये क्या है अपना लैम्डा, तो यहां से आया 2 पाई r इज इक्वल टू n इनटू लैम्डा, ठीक है। तो एक बात तो ये पता चली कि जितनी नंबर ऑफ वेव्स होंगी वो किसके बराबर होंगी, शेल नंबर के बराबर। पहले में घूम रहा है तो कितना भाई, एक, दूसरे में घूम रहा है तो 2 वेव्स एसोसिएटेड, तीसरे में 3। और दूसरी बात पता चलेगी सरकमफेरेंस इज इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ डी ब्रॉगली वेवलेंथ। क्या यहां से मैं एक इंटरप्रेट कर सकता हूं चीज, क्या circumference of Bohr orbit is integral multiple of डी ब्रॉगली वेवलेंथ, ठीक है। एक तो हमने ये चीज इंटरप्रेट कर ली, और दूसरी बात इन दोनों को जब मैंने कंपेयर करा तो मेरे पास आ गया n इज इक्वल टू n1, यानी कि नंबर ऑफ वेव्स एसोसिएटेड विद इलेक्ट्रॉन, एसोसिएटेड विद इलेक्ट्रॉन इज इक्वल टू शेल नंबर, यानी कि जिस एनर्जी शेल में घूम रहा है उतनी ही क्या होगी इसके साथ नंबर ऑफ वेव्स एसोसिएटेड होगी ना। और एक क्या याद रखना है, सर्कमफेरेंस ऑफ बोर ऑर्बिट इज इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ डी ब्रॉगली वेवलेंथ। तो एक कांसेप्ट था अपना डुअल नेचर ऑफ मैटर का ना, तो इस पे न्यूमेरिकल्स इजीली पूछ सकता है, रेशो पूछ सकता है इनके, ठीक है। रेशो के अंदर क्या दे देगा, एक बार अल्फा पार्टिकल दे दिया, एक बार प्रोटॉन दे दिया, एक बार इलेक्ट्रॉन दे दिया, तो रेशो ऑफ डी ब्रॉगली वेवलेंथ, इस टाइप की चीजें इसमें पूछ सकता है ना, ठीक है। और ये याद रखना कि नंबर ऑफ वेव्स एसोसिएटेड इज इक्वल टू शेल नंबर। तो देखो यहाँ पे क्वेश्चन लिख दिया, व्हाट विल बी द वेवलेंथ ऑफ बॉल ऑफ मास 0.1 kg मूविंग विद अ वेलोसिटी ऑफ 10 मीटर पर सेकंड। कि एक बॉल है जिसका मास 0.1 kg है और वो कितनी वेलोसिटी से मूव कर रहा है, 10 मीटर पर सेकंड से, तो बताओ उसके साथ एसोसिएटेड वेवलेंथ क्या होगी। तो बड़ा सिंपल सा अप्लाई कर सकते हैं, h डिवाइडेड बाय में m इनटू में v, ठीक है। h की वैल्यू क्या होगी भाई, 6.626 इनटू 10 टू द पावर माइनस ऑफ 34, ऐसा यूनिट यूज कर ली। तो मास भी केजी में लेना पड़ेगा, कितना 0.1 kg मल्टीप्लाइड बाय वेलोसिटी क्या है भाई, ऐसा यूनिट इधर के 10 मीटर पर सेकंड। तो यहां से बड़ा सिंपल सा आ गया 6.626 इनटू 10 टू द पावर माइनस 34, और आया किसमें होगा ये, मीटर्स में ना। तो ये क्या आ गई अपनी भाई वेवलेंथ एसोसिएटेड। फिर इसमें चाहे अपने से नैनोमीटर में निकलवा ले, पिकोमीटर में, एंगस्ट्रॉम में, इसको इजीली कन्वर्ट कर सकते हैं ना। तो बड़ा बेसिक सा क्वेश्चन होता है किस पे, डी ब्रॉगली वेवलेंथ पे। तो नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं, हाइजेनबर्ग्स अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल ना। अच्छा देखा, हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल ही बेसिस था आगे ऑर्बिटल और ऑर्बिट वाली कॉन्सेप्ट का ना। जब हम ऑर्बिटल की बात करेंगे कि इलेक्ट्रॉन एक 3D स्पेस के अंदर मिलने की प्रोबेबिलिटी क्या सबसे ज्यादा, उसको क्या बोलते हैं हम, ऑर्बिटल बोलते हैं। तो उसका बेसिस ही क्या था, अपना हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल ना। कैसे, अभी तक तो हमारे पास क्या था, बोर में हमने क्या किया, पार्टिकल नेचर अज्यूम करा, तो अपने को पता था कि एग्जैक्ट हम रेडियस निकाल पा रहे थे भाई। किसके लिए, बोर वाला वैलिड किसके लिए था, जब हम बोर की बात करते थे ओनली वैलिड फॉर किसके लिए, हाइड्रोजन, हीलियम प्लस, लिथियम प्लस, तो क्या इनके लिए ही वैलिड था, ठीक है, इनकी बात करते थे। अब जब हाइजेनबर्ग की बात करी, इसने क्या बोला कि कोई भी फास्ट मूविंग पार्टिकल है, तो देखना क्या, इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी का जब हमने फार्मूला निकाला था 2.18 into 10 to the power 6, तो क्या उस ऑर्डर का था, तो एक बहुत बढ़िया, यानी कि इसका फास्ट मूविंग पार्टिकल था। तो क्या था, किसी भी फास्ट मूविंग पार्टिकल की एग्जैक्ट पोजीशन और एग्जैक्ट मोमेंटम साइमल्टेनियसली कैलकुलेट नहीं कर सकते ना। तो क्या, एग्जैक्ट पोजीशन एंड मोमेंटम ऑफ ए फास्ट मूविंग पार्टिकल कैन नॉट बी कैलकुलेटेड प्रिसाइजली, यानी कि एट द सेम मोमेंट ऑफ टाइम, यानी कि साइमल्टेनियसली दोनों एग्जैक्टली कैलकुलेट नहीं कर सकते ना, ठीक है। अब अगर मैं बोल दूं कि जो मेरा डेल्टा एक्स है वो क्या, अभी अनसर्टेनिटी या फिर एरर इन मेजरमेंट ऑफ पोजीशन, अनसर्टेनिटी इन पोजीशन, और डेल्टा पी क्या, अभी अनसर्टेनिटी इन मोमेंटम,
तो कहता है इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन हमेशा क्या होगा, h डिवाइडेड बाय 4 पाई के बराबर या उससे ज्यादा। मतलब क्या, अब बोलना अगर डेल्टा x टेंड्स टू 0 यानी कि अगर पोजीशन में एरर नहीं आ रहा तो मोमेंटम एरर क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट। और अगर ये 0 हुआ तो ये क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट। मतलब दोनों चीजें एग्जैक्ट कैलकुलेट नहीं कर सकते, यानी कि एग्जैक्ट पाथ ऑफ इलेक्ट्रॉन तो अपने को पता ही नहीं, क्योंकि अगर वो सर्कुलर पाथ में घूम रहा था तो हर टाइम हम उसकी पोजीशन निकाल सकते थे, वेलोसिटी निकाल सकते थे, उसका मोमेंटम भी पता था, तो पर वो चीज वैलिड नहीं थी ना। इसीलिए ये क्या आया, हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल के बाद क्या आएंगे, ऑर्बिटर और ऑर्बिटल के कॉन्सेप्ट आएंगे ना, जब हम क्वांटम नंबर्स में चलेंगे। अब देखना इसके अंदर जो क्वेश्चन पूछता है वो इनमें आपस में रिलेशन पूछता है। ये तो किसके साथ है अभी, मोमेंटम, ऐसे वेलोसिटी के साथ भी पूछ सकते हैं। तो अगर मैं कुछ रिलेशन डिराइव करूं, ठीक है, तो क्या P इज इक्वल टू m इंटू में v, तो यहां से जो मेरा डेल्टा P आएगा वो क्या आ जाएगा, m मल्टीप्लाइड बाय डेल्टा v, क्योंकि मास तो क्या होगा अभी कांस्टेंट है, ठीक है। तो यहां से मैंने लिखा कि डेल्टा x इंटू में क्या डेल्टा v छोड़ दूं 4 पाई इंटू में m। तो यहां डेल्टा v क्या चीज होगी, अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी। यहां डेल्टा v क्या चीज आ गई है, अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी, ठीक है। और डेल्टा x वही है, अनसर्टेनिटी इन पोजीशन, ठीक है। अच्छा अब देखना कभी एक साल नीट में पूछा हुआ काइनेटिक एनर्जी के साथ रिलेशन E के साथ, तो मैं को काइनेटिक एनर्जी की बात करूं, मैं अगर काइनेटिक एनर्जी को E लिख देता हूं तो वो होती है अभी 1/2 m मल्टीप्लाइड बाय v स्क्वायर। तो अगर मैं ऐसे निकालूं डेल्टा E डिवाइडेड बाय डेल्टा v, तो 1/2 m और v स्क्वायर का क्या हो जाएगा 2v। चेक करो सही है क्या। तो यहां से जो मेरे पास डेल्टा v आया वो आया डेल्टा E डिवाइडेड बाय m मल्टीप्लाइड बाय v। मैं यहां इसको सब्स्टिट्यूट कर देता हूं, तो क्या आ जाएगा डेल्टा x इंटू डेल्टा v की जगह रख दूं भाई डेल्टा E डिवाइडेड बाय mv h डिवाइडेड बाय 4 पाई m। क्या m से m क्या हो गया कैंसिल, v ऊपर चला जाएगा, तो डेल्टा x इंटू डेल्टा E क्या आ गया भाई h इंटू v डिवाइडेड बाय में 4, ठीक है। तो ये किसमें कहा गया अभी अपने पास काइनेटिक एनर्जी का। ऐसे डी ब्रॉगली वेवलेंथ में पूछ सकता है, जैसे अगर बोलते कि लैम्डा के साथ रिलेशन बताओ, तो देखना क्या लैम्डा इज इक्वल टू h डिवाइडेड बाय p, ठीक है। चाहे मैं लिख लूं p इज इक्वल टू h डिवाइडेड बाय लैम्डा, तो डेल्टा p बाय डेल्टा लैम्डा इज माइनस h डिवाइडेड बाय लैम्डा स्क्वायर। तो अगर चेंज निकालना है तो अपने को इस माइनस से कोई खास मतलब नहीं है, हटा देंगे इसको। तो यहां से मैं डेल्टा p को लिख सकता हूं, क्या आएगा वो भाई h डिवाइडेड बाय लैम्डा स्क्वायर इनटू में डेल्टा ऑफ लैम्डा, ठीक है। तो मैं क्या डेल्टा x इनटू डेल्टा p में क्या कर दूं, सब्स्टिट्यूट कर दूं, तो मैं लिखा डेल्टा x इनटू डेल्टा p ने रख दिया h बाय लैम्डा स्क्वायर इनटू में डेल्टा ऑफ लैम्डा, h डिवाइडेड बाय 4 पाई, क्या h से h क्या हो गया कैंसिल हो गया, तो डेल्टा x इनटू डेल्टा लैम्डा इज लैम्डा स्क्वायर डिवाइडेड बाय में 4 पाई। तो यहाँ पे डेल्टा लैम्डा क्या है, अनसर्टेनिटी इन डी ब्रॉगली वेवलेंथ, ठीक है। तो ऐसे कुछ रिलेशंस पूछ सकता है, ठीक है। और अगर कभी सॉल्व करेगा तो हम कभी इक्वल टू के साइन से यानी कि लिमिटिंग कंडीशन से सॉल्व करेंगे, कभी ग्रेटर देन इक्वल टू के क्या लेंगे अभी इक्वल टू, ठीक है। और मैक्सिमम क्वेश्चन ऐसे भी दे सकता है कि कोई दे दिया अपने को जिसमें इतना परसेंट एरर है, ठीक है, तो उस पे क्वेश्चन पे बात करते हैं कि इसमें क्वेश्चन एक तो रिलेशन पूछ सकता है, एक न्यूमेरिकल फॉर्म में कुछ सॉल्व करवाए तो कैसे पूछे, ठीक है। यहां हमने क्वेश्चन लिखा एक गोल्फ बॉल ऑफ मास 40 ग्राम एंड स्पीड 45 मीटर पर सेकंड, correct as if the speed can be measured with accuracy of 2%, calculate uncertainty in its position। अच्छा एक क्वेश्चन मैंने इसलिए लिखा था कि मैं भाई एक्सप्लेन कर पाए कि जिसका मास 40 ग्राम है, स्पीड भी सिर्फ 45 मीटर पर सेकंड है, तो उसके लिए हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल इतना अच्छा होल्ड नहीं करे, क्योंकि जो चेंज आने वाला है वो क्या होगा बहुत ही नेग्लिजिबल होगा, यानी बहुत ही स्मॉल होगा, तो उसमें कोई ज्यादा फर्क पड़ेगा नहीं ना। जैसे हम करके देखें इसको सॉल्व ना, देख करते हैं। यहाँ पे अगर बात करें, मैंने अगर लिखा इसमें डेल्टा v निकालना है, यानी कि क्या अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी, तो कितनी एक्यूरेसी है 2%, तो यानी कि 45 into 2 डिवाइडेड बाय 100, तो कितना आ गया अभी 0.9, ये क्या आ गई मेरी डेल्टा v। अच्छा मेरे को फार्मूला पता है क्या, डेल्टा x into डेल्टा v इज h डिवाइडेड बाय 4 पाई, तो मेरे को डेल्टा x निकालना है, तो मैं लिखता हूं 6.626 into 10 to the power minus of 34, पाई की वैल्यू 3.14, मास कितना भी 40 ग्राम, केजी में कर लें इसको, 40 into 10 to the power minus of 3, और वेलोसिटी कितने 0.9, ठीक है। तो कहता है कि जब इसको सॉल्व करेंगे तो अप्रोक्सीमेटली ये इस ऑर्डर का आएगा 10 to the power minus 33। तो अगर ये इस ऑर्डर का आ रहा है 10 to the power minus 33 मीटर के ऑर्डर का आ रहा है, तो मतलब क्या भाई ये तो डायमीटर ऑफ न्यूक्लियस है भी बहुत ही छोटा हो गया,
ठीक है। तो अगर कोई चीज न्यूक्लियस से भी बहुत छोटी है तो अनसर्टेनिटी की पोजीशन तो बहुत ही कम होगी, देखना कितनी आ रही है 10⁻³ मीटर, तो इतना एरर तो हो सकता है ना भी। तो इसीलिए जो अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल है वैलिड किसके लिए, जिनका मास बहुत ही कम है, यानी माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स और जो बहुत ही फास्ट वेलोसिटी से क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं, तो वहां पे क्या होता है अमाउंट, यानी कि जो हम एरर की बात करते हैं वो कुछ ना कुछ मिलता है ना। तो देखना अगर वेलोसिटी में अनसर्टेनिटी 0.9 है तो पोजीशन में कितनी है 10⁻³ मीटर, यानी कि बहुत ही कम। तो यानी कि एग्जैक्टली दोनों का इजीली कैलकुलेट हम कर पाते हैं ना, यानी कि ज्यादा कोई डिफरेंस इसमें नहीं आता। तो हेजनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल किसके लिए बहुत अच्छा होल्ड करता है, माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल जिनको जो क्या होता है फास्ट मूविंग पार्टिकल्स, ठीक है। अब इसी के बेसिस से आगे स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में हम ऑर्बिटल्स के बारे में, वेव मैकेनिकल मॉडल, जहां से क्या आएंगे हमारे क्वांटम नंबर्स आएंगे। थैंक यू फॉर